आपकी रिपोर्ट चेक की और अरे उनके एक पैर की सर्जरी करनी पड़ेगी, उसमें थोड़ा बहुत खर्च आएगा। डॉक्टर साहब, आप मुझे बताइए कितना खर्च आएगा। मेरे भाई का बोझ मैं उठाऊंगी। मुझे बताइए, चाहे खर्चा 1,000 आए, 2,000 आए या 5,000 अरे आए। कहा 4-5 हजार लेके बेटी है, खर्चा बस 10,000 वो भी दे दूंगी। 10 लाख नहीं दे पाऊंगे। 10 लाख बिना पैर के भी लोग रह लेते। अब सांप के थोड़ी पैर होते, बताओ। ऐसे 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 चल लेता ना बेचारा। सर्जरी की क्या जरूरत है? इतनी तो